ये आज मैं किला में हूँ। यहाँ अपने भाई हैं सरदार जी, इनका अपना वर्कशॉप है। तो नमस्कार जी, क्या क्या करवाया इसमें? बम्पर लगाया जिसमें। तो ये कितने का पड़ गया? ये बम्पर है, ऊपर में 20 mm की मोटी जाली लगाई है। बहुत मोटी है। इसमें एक पीछे देखो, पीछे सपोर्ट दे दी इसमें। अच्छा, इंजन नहीं? हाँ, नीचे से बिल्कुल। मैसी में सबसे बड़ी समस्या क्या आती है ना, इसमें अगर धक्का लगाने लगो या कहीं टू चैन वगैरह कर दो तो यहाँ से मुड़ जाती है। मुड़ जा। अभी पीछे सपोर्ट लग गई, अब ये मुड़ने का नहीं। मुड़ने का नहीं। फिर भी अपना बचा कर रखना चाहिए। हाँ जी, हाँ जी। तो अगर कोई संपर्क करना चाहिए इधर नंबर बता दो अपना। 9720540001। तो भाई इस नंबर पर संपर्क कर ले। देखो कितना बढ़िया काम चल रहा है इनका यहाँ गैरेज में। नमस्कार।